नमस्कार दोस्तों, अपनी इस वीडियो में देखिए हम लोग का ब्रेकर वर्किंग यहाँ पे स्टार्ट था। जिस समय हम लोग को यहाँ पे देखिए इस तरह से आयल आने लगता है, जो कि निप्पल के जगह से तो आ ही रहा है। उसके बाद भी देखिए सीजन में किस तरह से पूरा गीला पड़ चुका है। एक्सट्रूडर मशीन का ये ब्रेकर है जिससे पत्थर हम लोग तोड़ते हैं। और यहाँ पे इसका अच्छी तरह से गैस वगैरह चेक करने के बाद देखिए गैस चेक करके यहाँ पे इस तरह से पूरा आयल वगैरह आने लगता है। तभी हम लोग इसका जो गैस रहता है वो छोड़ देते हैं, क्योंकि इसको हम लोगों को खोलने का है। पूरा निकल कर इसका पूरा सील आ चुका है, जो कि इसके अंदर में लगाया जाएगा। सील के वजह से ही आयल आने लगा था। देखिए सारा पार्ट पुर्जा जो एक्सट्रूडर मशीन के ब्रेकर का खुला हुआ है उसके लिए निकाल के यहाँ पे सील डाला जा रहा है। और जब भी ब्रेकर को खोल फिटिंग का रहता है उस दिन तो पूरा खराब ही जाता है, क्योंकि इसमें बहुत हार्ड वर्किंग होता है, क्योंकि घन मार मार के